जुड़वा बहनें। एक जंगल में एक टूनी चिड़िया नाम की चिड़िया रहती थी। उसकी दो बेटियां थी। एक का नाम टीनू और एक का नाम मीनू था। वह आपस में हमेशा ही झगड़ते रहते। बच्चों, मैं खाना लाने बाहर जा रही हूँ, तुम घर में ही रहना, घर के बाहर मत जाना। ठीक है माँ, आप जाओ, हम घर में ही रहेंगे। ऐसा बोलकर टूनी चिड़िया खाना लाने चली जाती है। टूनी चिड़िया की बेटियां घर में अकेली ही थी। टीनू और मीनू दोनों घर के बाहर खेलने निकल जाते हैं। वो जब बाहर खेल रहे थे तभी शिकारी पंछी आकर टीनू चिड़िया को मारने लगता है। टीनू चिड़िया बचाओ बचाओ ऐसे कहकर बुला रही, तभी टूनी चिड़िया आती है और शिकारी पंछी भाग जाता है। इस तरह टूनी अपने बच्चों की जान बचा लेती है।